कलसरा ये रहा, देखो भाई कलसरा बिल्कुल गहरी गर्दन का और बहुत लंबे चेहरे का है और आगे भी एंटी रखेगा, एंटी आंखों का है। इसके माँ बाप बिल्कुल गहरे कलसरे हैं, बिल्कुल गहरे गर्दन भरे हुए बिल्कुल। ये रहा बच्चा देखो, ये आ गया देखो, ये रहा। चल बेटा चल चल चल, अंदर चल, अंदर चल, अंदर चल। एक ये रहा देखो, ये कलसरा है, चेहरा इसका भी बड़ा खतरनाक है माशाल्लाह। देखो बिल्कुल ड्रैगन फेस में ये वाला भी, लेकिन ये देखो कलसरा बच्चा ही है। देखो ये रहा, चल बेटा चलो चलो चलो। ये रहा देखो, बिल्कुल ऐसे जोड़ों का बच्चा है जिसके गहरी गर्दन के बिल्कुल, और एंटी आंखों में है बिल्कुल, बिल्कुल एंटी आंखों में। देखो चेहरे मुरेदार माशाल्लाह से।